तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं केवी सेलर और आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं इस टॉपिक पे कि टॉपिक का नाम है टेक्नोफोन में साउंड सेटिंग की प्रॉब्लम को कैसे हम दूर करें। तो फ्रेंड्स, इंस्टाग्राम में कई बार मेरे व्यूअर ने मुझे कमेंट किया है कि भाई आप मुझे कोई ऐसा ट्यूटोरियल बना के दो जिसमें साउंड सेटिंग का पूरा नॉलेज हो, क्योंकि टेक्नोफोन में कई बार कुछ सिचुएशन ऐसी होती है जैसे कि हमें हमें किसी ने कॉल किया और इनकमिंग कॉल जो होता है वो उसकी कॉलर ट्यून बहुत ही स्लो हो जाती है, या नोटिफिकेशन हमें कोई शो नहीं करती, या हमें नोटिफिकेशन का जो भी है साउंड नहीं होता, या हम कीपैड या हमारा जो भी है स्क्रीन लॉक या हम लॉक करते हैं उसको ओपन करते हैं, कोई भी साउंड हमें शो नहीं होता, नोटिफिकेशन का भी कुछ पता नहीं चलता। और हम जब भी गीत भी हमारा सॉन्ग वगैरह सुनते हैं तो साउंड भी हमें अच्छे से नहीं आता, साउंड बहुत कम आता है। तो वो सब बहुत सारी प्रॉब्लम थी, उसने मुझे वन बाय वन प्रॉब्लम के बारे में बताया था जब इंस्टाग्राम पे बात हुई थी। तो हम देख लेते हैं साउंड सेटिंग के बारे में। तो सिंपल से ओपन करते हैं साउंड सेटिंग को। तो यहाँ पे चलते हैं हम सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन, ये वाला सेटिंग है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमें क्या क्या सेटिंग करनी है जिससे हमारा जो है वॉल्यूम हाई हो और अच्छे से हमें सुनाई दे। तो सबसे पहले हम फ़ोन में जो भी है एमएक्स प्लेयर वगैरह जो भी यूज़ करते हैं या कोई वीडियो सुनते हैं जो ऑफलाइन है, तो इस मीडिया वॉल्यूम को इसको हमें हाई कर देना है। सेकंड वन, हमें क्या करना है कि हमें कॉल वॉल्यूम को भी यहाँ पे हाई कर देना है, जिससे हमें कॉल पे जब भी किसी से बात करें तो अच्छे से हमें सुनाई दे। सेकंड वन है अलार्म वॉल्यूम। हम अगर अलार्म वगैरह सेटिंग करके रखा है कि इतने बजे अलार्म बजेगा, बट उसकी वॉल्यूम अगर डाउन होगी तो कोई फ़ायदा नहीं है फ्रेंड्स अलार्म सेट करने का। तो उसको भी हम हाई कर देते हैं, जिससे क्या हो कि हमने जो भी टाइम पे अलार्म सेट किया हो वही टाइम पे अच्छे से अलार्म बजे और हमारा जो भी है काम अच्छे से हो जाए। सेकंड वन यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, रिंग वॉल्यूम है। तो यहाँ पे देखिए मैंने आपको यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए कि रिंग वॉल्यूम है। रिंग वॉल्यूम फ्रेंड्स, इनकमिंग कॉल जब भी हमें कोई बंदा कॉल करता है तो हमें रिंग बहुत ही स्लो सुनाई देती है टेक्नोफोन में। तो उसको अगर हाई करना चाहते हो तो ये सिंपल से इस वाले ऑप्शन को पूरा यहाँ पे फुलफिल कर दीजिए, जिससे क्या हो रिंग पूरा बजे और अच्छे से फ्रेंड्स आपको फ़ोन सुनाई दे, जिससे आप भी फ़ोन को पिकअप कर पाए, रिसीव कर पाए और बात भी हो जाए। सेकंड वन है नोटिफिकेशन वैल्यू। हमें कोई बंदा मैसेज वगैरह करता है व्हाट्सएप में, इंस्टाग्राम में या फेसबुक पे, तो नोटिफिकेशन बहुत ही स्लो आता है। तो इस वाले ऑप्शन को पूरा कर दीजिए फुलफिल। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पूरा लगा दीजिए, तो हमें कोई भी मैसेज आएगा तो यहाँ पे देखिए फुल आवाज़ आएगा। यहाँ पे डाउन करते हैं तो कम आएगा, तो यहाँ पे फुल कर देते हैं जिससे फुल आवाज़ आएगा। उसके नीचे एक सेटिंग है वाइब्रेशन फॉर कॉल्स। अगर कोई बंदा हमें कॉल्स कर रहा है तो अगर इनकमिंग कॉल का सेटिंग आपने स्लो रखा है, आपको ज़्यादा आवाज़ नहीं चाहिए, आपने स्लो रखा है, बट उसके साथ अगर वाइब्रेशन रखेंगे तो क्या होगा कि उसके साथ वाइब्रेशन रखने के बाद आपको जो भी बंदा कॉल करेगा तो अगर आपको रिंग नहीं सुनाई देगी, तो वाइब्रेशन से भी पता चलेगा कि कोई बंदे ने आप लोग को कॉल किया है जिससे आपको बात करनी है। तो यहाँ पे इस वाले ऑप्शन को इनेबल करके रखना है। यहाँ पे देखिए इंक्रीज इनकमिंग कॉल रिंगटोन, तो यहाँ पे हमें कर देनी है इसको इनेबल। जब हमें कॉल वगैरह आएगा इनकमिंग तो हमारा जो रिंगटोन है थोड़ा इंक्रीज हो जाएगा, जिससे हमें अच्छे से पता चलेगा कि कोई बंदा हमें कॉल कर रहा है, हमें इससे बात कर लेनी है। यहाँ पे देखिए डू नॉट डिस्टर्ब मोड, इस वाले ऑप्शन को फ्रेंड्स हमें क्या कर देना है, यहाँ पे इनेबल नहीं करना है, डिसेबल ही रखना है, जिससे क्या हो कि कोई भी बंदा हमें कॉल कर पाए और हमें रिंगटोन वगैरह शो हो जाए और अच्छे से हमें नोटिफिकेशन भी मिले। कोई बंदा मैसेज कर रहा है, रिंगटोन सुनाई दे, तो इस वाले ऑप्शन को इनेबल नहीं करना है, वरना क्या होगा कि कोई बंदा हमें कॉल करेगा तो रिंगटोन वगैरह कुछ भी नहीं मिलेगा और आपको पता भी नहीं चलेगा कि किसी ने कॉल किया है। तो यहाँ पे देखिए ये कुछ सेटिंग है, जैसे कि यहाँ पे देखिए कॉल्स एलो द स्टार, एलो कॉल्स, यहाँ पे कॉल रिपीट वगैरह करना चाहते हो तो इस वाले ऑप्शन को हमें इनेबल कर देना है। उसके साथ कॉल के कुछ बेसिक सेटिंग है, बट इंपॉर्टेंट सेटिंग यही है कि डू नॉट डिस्टर्ब मोड को हमें डिसेबल रखना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे फ़ोन रिंगटोन सेट करनी है। यहाँ पे देखिए फर्स्ट सिम में ये सेट कर सकते हैं, सेकंड सिम में ये सेट कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से। डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड यहाँ से सेट कर सकते हैं। डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड जो भी बाय डिफ़ॉल्ट यही बजेगा, इस तरह का आप करना चाहते हैं तो ये वाला ऑप्शन इनेबल कर दीजिए, ये डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड में है।
उसके बाद नीचे की तरफ देखिए, यहाँ पे देखिए डायलर पेड टून्स है। तो फ्रेंड्स हम जब किसी को डायलर पेड टून्स मीन्स क्या होता है कि अब किसी को फ़ोन करते हैं तो डायलर पेड पे टोन सुनना चाहिए चाहते हैं, तो इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर दीजिए, जिससे क्या हो, यहाँ पे देखिए इन वाले ऑप्शन को इनेबल कर देते हैं, डायलर पेड को ओपन करते हैं, यहाँ पे देखिए, और हम टाइप करते हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डायलर पेड में भी हमें साउंड सुनाई दे रहा है। तो आप इस वाले ऑप्शन को इनेबल करेंगे तभी सुनाई देगा। यहाँ पे देखिए इसको बंद कर देते हैं, दोबारा डायलर पेड में चलते हैं, यहाँ पे देखिए कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से आप इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर दीजिए, जिससे हमें डायलर पेड में भी साउंड सुनाई दे। स्क्रीन लॉक साउंड, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमारा फ़ोन स्क्रीन लॉक होगा तब हमें अच्छे से साउंड होगा। जैसे कि स्क्रीन लॉक मतलब कि पूरा बंद नहीं होना चाहिए, स्क्रीन ही लॉक होनी चाहिए। जैसे कि हमारा कोई किसी फ्रेंड ने या हम सोते हुए हैं या किसी बंदे ने हमारा फ़ोन लिया है और उसमें छेड़छाड़ कर रहा है, अगर उसने कुछ काम करके बंद किया है तो हमें तुरंत से साउंड अगर हमने रखा होगा तो हमें पता चलेगा। हमें सोए होंगे फिर भी हमें पता चलेगा कि किसी ने बंदे ने हमारे फ़ोन को ओपन किया है और बंद भी किया है। तो कुछ इस तरह का साउंड सुनना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन को भी इनेबल कर दीजिए। उसके साथ चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रेशन, अगर हम चार्जिंग फ़ोन लगाते हैं फ्रेंड्स, तो उस टाइम पे हम वाइब्रेशन और साउंड दोनों चाहिए कि हमारा फ़ोन में चार्जिंग लगा है या नहीं लगा है। ये काम फ्रेंड्स कोई भी कर सकता है। जैसे कि छोटे से बच्चे को आपने काम दिया है कि भाई आप जाके चार्जिंग में लगा दो फ़ोन, तो सिंपल से वो बंदा लगा देगा चार्जिंग में, तो तब वाइब्रेशन भी होगा और साउंड भी होगा। तो हमें भी पता चल जाएगा कि उस बंदे ने लगा दिया है, हमें उसको देखने की ज़रूरत नहीं है, हमारा फ़ोन चार्जिंग होते रहेगा। तो इस वाले ऑप्शन को भी इनेबल कर देना है। टच साउंड क्या है फ्रेंड्स, कि हम जब भी फ़ोन में कहीं पे भी टच करेंगे वगैरह, तो हमें टच के टाइम में भी साउंड सुनाई देगा। जैसे कि टक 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 जो भी साउंड है वो हमें सुनाई देगा, इसके लिए यहाँ पे है। टच वाइब्रेशन, तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, उसके साथ क्या है कि हम टच करेंगे उसके साथ वाइब्रेशन भी चाहिए, तो आप यहाँ पे आपको वाइब्रेशन भी मिलेगा। यहाँ पे देखिए टच हो रहा है, उसके साथ टच भी हो रहा है और वाइब्रेशन भी हो रहा है। यहाँ पे देखिए साउंड इनहेरेसमेंट, यहाँ पे इस वाले ऑप्शन को भी आपको इनेबल करके रखना है, जिससे हमारा जो है वॉल्यूम इंक्रीज होता रहे, अच्छे से आगे चलता रहे। यहाँ पे देखिए, और एक लास्ट ऑप्शन है फ्रेंड्स, ये वाला ऑप्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वाले ऑप्शन की वजह से आपका जो वॉल्यूम है वो कई बार डिक्रीज हो जाता है, और इसको इंक्रीज करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन को इनेबल रखना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इस वाले ऑप्शन इनेबल है, मैं आपको यूट्यूब में लेके चलता हूँ, और यहाँ पे इस वाले ऑप्शन के बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फ्रेंड्स आपने देखा कि साउंड बजा, अच्छा आवाज़ चल रहा है। इस वाले ऑप्शन को हम बंद कर देते हैं। ये देखिए हमने बंद कर दिया, ये देखिए बंद कर दिया। अब हम साउंड सुनते हैं, साउंड बहुत ही स्लो आएगा। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, साउंड बहुत स्लो आ रहा है, दोबारा इसको इनेबल करते हैं। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इनेबल हो गया, हमारा साउंड है वो थोड़ा हाई हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपने देखा कि आपके फ़ोन में जो भी साउंड के रिगार्डिंग जितनी भी प्रॉब्लम थी वो सारी मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको बता दिए। ये फ्रेंड्स लास्ट वाला ऑप्शन है, जिसके बारे में अगर आपको नहीं पता तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, क्योंकि ये वाला ऑप्शन की वजह से मुझे भी प्रॉब्लम हुई थी। क्योंकि मैं भी जब यूट्यूब पे गाने वगैरह सुन रहा था या कुछ भी काम कर रहा था अपने फ़ोन में, तो साउंड बहुत ही कम आ रहा था, जिससे मैं अगर ट्रैवलिंग कर रहा तो मुझे अच्छे से सुनाई नहीं देता था। तब जाके मैंने इस ऑप्शन को पूरा सर्च किया और देखा कि भाई इसका यही सॉल्यूशन है कि इस वाले ऑप्शन को इनेबल करके रखना है, जिससे हमें साउंड क्वालिटी हाई मिले। अगर स्लो करेंगे, इसको डिसेबल करेंगे, तो ये साउंड क्वालिटी हमारी बहुत ही स्लो हो जाएगी और हमें कोई भी गीत नहीं सुनाई देगा। तो ये वाला लास्ट ऑप्शन आपको पता था या नहीं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स वीडियो को देखते जाइए और चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, उसके साथ नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए। ऐसे यूनिक टेक्नो रिलेटेड, मोबाइल रिलेटेड बहुत सारी मैं ट्रिक एंड टिप्स लेके आता रहता हूँ अपने चैनल पे। तो वीडियो में बने रहिए, और हमारे और भी बहुत ज़्यादा वीडियो है, उसको जाकर भी विजिट कीजिए, आपके लिए हेल्पफुल होंगे। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।